होली के दिन एक आदमी ने अपने दोस्त से कहा, तुम्हारी पत्नी ने मुझे इतना रंग लगाया कि मैं अब अपने आप को नहीं पहचान सकता। दोस्त ने कहा, तो फिर तुम्हें क्या करना चाहिए? आदमी ने कहा, मुझे लगता है कि मुझे अपनी पत्नी से पूछना चाहिए कि मैं कौन हूं। रमेश, तेरे घर से हमेशा हंसने की आवाज आती है, इतनी खुशी का राज क्या है? रमेश, मेरी बीवी मुझे बर्तन फेंक कर मारती है, लग जाए तो वो हंसती है, नहीं लगे तो मैं हंसता हूं।